क्या आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब किया? अगर नहीं किया तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिए और हमारे चैनल सब्सक्राइब कीजिए और इस बेल आइकन के घंटे को क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें। इससे होगा क्या दोस्तों, जब भी प्राइमेक्स चैनल पर एक वीडियो अपलोड की जाएगी तब तब आपके पास एक नोटिफिकेशन, एक मैसेज आएगा जिसके जरिए आप हमारी वीडियो तुरंत देख सकते हैं। हेलो दोस्तों, प्राइमेक्स चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं दोस्तों, इसमें एक कंप्रेसर है और साथ में दोस्तों अब यहाँ पे मैंने इसमें गैस डाली है और आप यहाँ पे देख भी पा रहे होंगे कि इसमें जो गैस का स्टैंडर्ड प्रेशर है वो 60 से ऊपर है, करीब 65% के करीब है। अब दोस्तों इसमें क्या दिक्कत आ रही है, क्या प्रॉब्लम आ रही है, इसमें मैंने गैस डाली है और मैं एक चीज़ आपको मैं और बता दूं कि जो मैंने इसमें गैस डाली है वो किस बिना पे डाली है और क्या इस फ्रिज में प्रॉब्लम आई थी जिसकी बिना पे मैंने गैस इसमें डाली है। तो दोस्तों इसका जो फ्रीजर था उसमें जैसे कस्टमर छुड़िया कर देता है, बर्फ़ छुटाने पे चाकू से वो छुड़िया कर देता है, तो उस टाइप से इसमें छुड़िया हो रखी थी और उसने क्या किया, इस फ्रिज को काफ़ी देर तक उसने चलाए रखा। मतलब 1 घंटा 2 घंटा जो कि उसके फ्रीजर में बर्फ़ होती है वो पिघल पिघल के अंदर की साइड में जहाँ सुराग हुआ था, चाकू से कस्टमर ने मारा था, वहाँ से पानी जो है पूरे हमारे जाल में, साथ में फ़िल्टर में और साथ में हमारे कंप्रेसर में आ चुका था। अब दोस्तों हुआ क्या, जब कंप्रेसर में पानी आया तो वो कुछ दिनों के लिए रख दिया, इस कंप्रेसर को वैसे ही फ्रिज को बंद करके रख दिया उसने। उसके बाद दोस्तों हुआ क्या, जब पानी इसके अंदर गया तो वो मॉइस्चर आने के कारण, जंग आने के कारण वो जो है हमारा कंप्रेसर जो है बिल्कुल जंग से भर गया और वो अगर मैं उसमें करंट भी देता हूँ तो बिल्कुल भी नहीं चलता था, वो सिर्फ घूं घूं की आवाज़ करता था। उस बिना पे मैंने ये काम इसमें कंप्रेसर बदला, जो कि मैं अगर उसमें करंट भी देता तो वो चलता नहीं, बिल्कुल भी घी घी की आवाज़ कर रहा था बस खाली, लेकिन वो रनिंग में नहीं था। तो इसलिए दोस्तों मैंने उसमें दूसरा कंप्रेसर पुराना लगा दिया है, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। ये इसमें दूसरा कंप्रेसर लगा हुआ है, टेकमसा का इसमें कंप्रेसर लगा हुआ है, मैंने चेंज कर दिया। और साथ में दोस्तों मैंने इसका फ्रीजर भी चेंज कर दिया है और साथ में दोस्तों मैंने इस टाइम फ़िलहाल में अभी मैंने इसका कंडेंसर आप देख पा रहे हैं ये भी मैंने चेंज कर दिया है। लेकिन मैंने इसमें एक गलती की थी दोस्तों, आप बिल्कुल भी गलती ना करें जो कि इसमें फ़ॉल्ट आ रहा है, जो कि दोस्तों मैं आपको बताऊंगा। उसके लिए दोस्तों क्या फ़ॉल्ट आया था, क्या मैंने गलती की थी, जो कि आपको मैं बताना चाहता हूँ कि आप कभी भी फ्रिज करते हुए इस टाइप का, जो कि हमारा फ्रीजर में कभी भी सुराग हो जाए, कस्टमर सुराग कर दे, तो कभी भी आपको ये गलती नहीं करनी है। वो क्या गलती है दोस्तों, तो मैं आपको बताऊंगा और मैं आपको सिखाऊंगा कि इस फॉल्ट से क्या दिक्कत आती है और किस तरीके से हमें उससे निजात मिल सकती है दोस्तों। अब इस टाइम दोस्तों मेरी गैस तो ख़राब होगी, लेकिन उससे ये होगा दोस्तों कि मैं आपको कुछ सिखा सकता हूँ दोस्तों। तो ये देखें आप दोस्तों, यहाँ पे हमारा कंप्रेशर वगैरह, यहाँ पे फ्रिज हमारा बंद है और आप यहाँ पे देख पा रहे हैं यहाँ पे हमारा 60 प्रेशर करीब है। अब मैं इसको चालू करता हूँ, आप चालू करते हैं तो क्या इसमें रिजल्ट आता है वो भी मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पे दोस्तों मैंने कंप्रेसर को कर दिया है चालू और आप यहाँ पे देख पा रहे हैं यहाँ से हमारी सुई जो है धीरे धीरे करके नीचे को जाने लगी है। और मैं अगर यहाँ पे कूलिंग की बात करूँ तो कूलिंग वगैरह बिल्कुल परफेक्ट आ रही है, बिल्कुल A to Z जैसे कि आनी चाहिए वैसे काम बिल्कुल बेहतर कर रहा है। लेकिन कुछ देर के बाद क्या होगा, यहाँ पे हमारा जो फ्रीजर है, जो हमारा कूलिंग करने का सिस्टम है, वो एकदम हैंग सा हो जाता है, बिल्कुल कूलिंग करना बिल्कुल बंद कर देता है। तो उस कंडीशन में क्या प्रॉब्लम है, इसमें क्या दिक्कत है, वो सब कुछ मैं आपको बताऊंगा दोस्तों। तो उससे पहले दोस्तों मैं आपसे कहना चाहूँगा, अगर आपने मेरे चैनल पर न्यू विजिट किया है तो प्लीज़ दोस्तों रेड वाले आइकन को दबाकर क्लिक कर लें और साथ में दिए गए बेल आइकन पर क्लिक कर लें, जिससे कि मेरी आने वाली नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे, जिससे कि आप रिपेयरिंग की वीडियो देख के आप कुछ सीख सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं यहाँ पे जीरो से नीचे की साइड में जाने लगा है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे जीरो से ऊपर भी अभी हमारी सुई चली जाएगी, क्योंकि जब रनिंग होता है हमारा कंप्रेसर, जब हम उसको रनिंग करते हैं गैस डालने के बाद या फिर रुके हुए फ्रिज को, बंद फ्रिज को हम चालू करते हैं, सुई हमारी जीरो पे ही जाती है। जीरो के बाद फिर से अब धीरे धीरे करके बैक प्रेशर आना स्टार्ट होता है, आपको ध्यान रखना चाहिए। अब ये धीरे धीरे कर हमारा बैक प्रेशर जा रहा है और जाने के बाद अगर मैं कूलिंग की बात करूं तो यहाँ पे दोस्तों हमारा जो कंडेंसर है वो भी बिल्कुल बेहतर हीट हो रहा है। मैं यहाँ पे हाथ लगा के देख पा रहा हूँ, यहाँ पे ये हमारा पूरे का पूरा जाल यहाँ पे पूरा गर्म हो रहा है और साथ में दोस्तों जो इसकी ये वाली लाइन है जो गर्म चलती है वो भी बिल्कुल बेहतर काम कर रही है। और साथ में दोस्तों यहाँ पे अगर मैं इसकी सेक्शन की बात करूँ
तो यहाँ पे अब मैं देख पा रहा हूँ दोस्तों, यहाँ पे भी कूलिंग यहाँ पे ठंडी होने लगी है। कूलिंग मतलब फ्रीजर के अंदर आ चुकी है। तो इसका जो बैक प्रेशर है दोस्तों धीरे धीरे करके बढ़ रहा है। अब मैं थोड़ा सा इसको चलाता हूँ, फिर आपको मैं बताता हूँ कि इसमें आखिर प्रॉब्लम है क्या। जो कि मैं कह भी रहा हूँ कि सही चल रहा है और फिर भी इसमें प्रॉब्लम है। तो इसमें दोस्तों प्रॉब्लम है क्या दोस्तों, जैसे ही मैं इसको स्टार्ट करता हूँ कूलिंग चलती है, करीब आधे घंटा फ्रिज चलता है। उसके बाद से दोस्तों आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, देखो दोबारा से ये हमारा एकदम जीरो की साइड से नीचे को वैक्यूम की साइड में हमारा जाने लगा है। आप देख भी पा रहे हैं। देखो एक चीज़ मैं आपको और बताऊंगा, अगर फ्रीजर में मैं अगर इस बत्ती को यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, इस बत्ती को अगर मैं मारता हूँ, इस टाइप से गरम गरम कुछ देता हूँ, तो हमारा बिल्कुल और बेहतर तरीके से काम करने लगा था। मैं आपको डेमो भी दिखाऊंगा। इस टाइप से ये प्रॉब्लम कर रहा है। मैं इसको फिर से बंद करता हूँ। यहाँ पे मैं इसको फिर से फ्रिज को बंद करता हूँ। मैंने फ्रिज बंद कर दिया है और आप यहाँ पे देख पा रहे हैं धीरे धीरे के सुई फिर से हमारी 60 पे पहुँच जाएगी। और जैसे ही 60 पे पहुँच जाती है फिर चालू करता हूँ तो कूलिंग वगैरह आती है, फिर से रुक जाती है। आप दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे मैंने दोबारा इसको बंद करा है। मैं फिर से इसको चालू करता हूँ। यहाँ से मैं इसका बटन दबाता हूँ और दबाने के बाद आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ये फिर से जो है नीचे जाएगी सुई और फिर से जो है हमारा बैक प्रेशर आएगा। बैक प्रेशर आने के बाद फिर से ये जीरो से माइनस में जाने लगेगी वैक्यूम पे। तो इस कंडीशन में दोस्तों होगा क्या दोस्तों, इसमें दोस्तों आखिर प्रॉब्लम है क्या, ये भी मैं आपको बता दूं। और ये भी बता दूं मैं गलती मैंने इसमें की क्या थी। मैंने इसमें गलती ये की थी दोस्तों, जो इसका ये जाल है ये मैंने इसमें पुराना ही लगा दिया था। जो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, मैंने अब इस टाइम ये नया जाल लगाया है, लेकिन उस टाइम मैंने ये पुराना ही जाल लगा दिया था। इसको मैंने सफ़ा करके थोड़ा सा इसका फ्लैशिंग वगैरह करके मैंने इसी को लगा दिया। लेकिन मैंने यही गलती की थी जिसकी वजह से मेरे को ये दोबारा से ये काम करना पड़ रहा है। ये जाल आप जब भी कभी भी पानी भरे तो जाल भी आपको चेंज करना है। बस मैंने यही गलती की थी जिसकी वजह से ये मेरी गैस भी ख़राब होगी और साथ में कस्टमर की भी शिकायत रहेगी। और आप देख रहे हैं दोस्तों यहाँ पे जो है ये बैक प्रेशर इस टाइम जीरो से ऊपर है, कभी 10 तक पहुँच जाता है। आप देखें धीरे धीरे करके ऊपर भी जा रहा है और कभी ये जीरो से नीचे भी आ जाएगा। तो इस तरीके से आप कोई भी अगर फॉल्ट होता है कभी भी। अब दोस्तों मैं इसमें अगर फ्रीजर में अगर मैं बत्ती मारता हूँ जिससे हम वेल्डिंग करते हैं, तो ये जो है ना सुई हमारी और ज़्यादा ऊपर चली जाएगी। मतलब कि जो फ्रीजर में पानी गया हुआ है वो जैसे ही अंदर से वो पिघलता है, नमी जो होती है वो जैसी बर्फ़ से वो पिघलने स्टार्ट होती है, तो गैस हमारी आगे जाना पास हो जाती है और हमारा जो बैक प्रेशर है वो बढ़ जाता है। तो इसी वजह से दोस्तों ये प्रॉब्लम कर रहा है। कभी भी आपको दिक्कत हो तो ऐसी कभी भी कंडीशन आए तो क्या करेंगे आप ऐसे फॉल्ट निकालने के लिए दोस्तों, तो उसके लिए दोस्तों आपको फ्रीजर का हमें वैक्यूम करना होगा करीब आधा एक घंटा, जिससे कि उसकी जितनी भी नमी है वो हमारी टोटल की टोटल ख़त्म हो जाए। तो वो कैसे करते हैं चलिए हम सीख लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे मैंने क्या किया है, मैं अब क्या करूँगा, ये जो फ्रीजर है हमारा, ये आप देख रहे हैं जो ठंडा होता है फ्रीजर जो होता है, इसका मैं वैक्यूम करने जा रहा हूँ दोस्तों। कभी भी आपके फ्रीजर में कभी भी नमी पहुँच जाए या कोई पानी चला जाए या कोई पानी की बूंद वगैरह चला जाए, इस तरीके से दिक्कत करने लगे, तो आपको करना क्या है, आपको उसका वैक्यूम करना है करीब आधा से एक घंटा। जैसे कि मैंने यहाँ पे सिस्टम लगाया हुआ है, जो सेक्शन लाइन होती है वहाँ पे आपको पिन बोर्ड लगा के और इस तरीके से आपको कंप्रेसर से हवा को खींचना है। आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ये जो फ्रीजर से लाइन आती है, आप वाइट वाली जो देख रहे हैं ये हमारी फ्रीजर से होती है। ये कैपलरी, ये यहाँ पे जो कैपलरी लगती है मैंने यहाँ से इसको काट दिया और यहाँ से इसको पंच करने के बाद आपको यहाँ पे टाँका लगा देना, जिससे कि यहाँ पे हवा अंदर ना जा पाए। जो अंदर की हवा है, नमी है, वो यहाँ से खींच लेगा। अगर आपकी जो है यहाँ पे अगर सांस लेगा, यहाँ से अगर अंदर हवा जाएगी तो आपको दिक्कत हो जाएगी, आपका वैक्यूम नहीं हो पाएगी, आपकी जो नमी है वो नहीं निकल पाएगी। तो इसलिए दोस्तों कभी भी आपको यहाँ से कैपलरी छुटा के और इसको यहाँ से टाँका लगा दें, और टाँका लगाने के बाद यहाँ पे आपको फ्रीजर की जो सेक्शन लाइन होती है उस पर आपको इस तरीके से करके और सीधा हमें कंप्रेसर को चला देना है। और इसको करीब आपको आधा एक घंटा चलाना है और साथ में जो फ्रीजर है उसको आपको बत्ती से मारते रहना है, गरम गरम हल्के हल्के करके। जो नमी है उसकी वो टोटल नमी हमारी निकल जाएगी और हमारा फ्रीजर बिल्कुल ओके हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों मैं इसका आधा घंटा करके और फिर आपको मैं वैक्यूम करके और बताता हूँ, फिर फ्रिज को हम चलाते हैं क्या कंडीशन हमारी रहती है। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख पा रहे हैं मैंने इसको वैक्यूम पे लगा दिया है, यहाँ पे एक पिन बोल लगा के, और यहाँ पे मैंने यहाँ पे टाँका लगा दिया है, जिससे कि हवा इसके अंदर को ना जाए। जो भी इसके अंदर नमी वगैरह है वो ये कंप्रेसर हमारा खींच लेगा। और आप यहाँ पे देख पा रहे हैं सुई भी हमारी जो वैक्यूम वाली सुई है वो बहुत ही ज़्यादा 30 से भी नीचे जा चुकी है। अब आपको करना क्या है, इस तरीके से दोस्तों, जैसे कि मैं यहाँ पे आप देख पा रहे हैं इस बत्ती से इस तरीके से चारों तरफ आपको इस तरीके से गरम गरम हवा आपको
इसके अंदर मारनी है, जिससे कि जो भी नमी वगैरह हो वो निकल जाए। उसके बाद दोस्तों फ्रीजर में आपको बत्ती मारने के बाद आपको करना क्या है, आपको कंप्रेसर को ऑन कर देना। कंप्रेसर को ऑन करने के बाद आपका जितना भी आपके फ्रीजर के अंदर नमी वगैरह है वो सारी बाहर आ जाएगी। इसी तरीके से जो हमारा फ्रीजर में कभी भी पानी चले जाता है, इस तरीके से हम प्रॉब्लम को सोल्व करते हैं। आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई, पसंद आई तो लाइक जरूर करें। साथ में दोस्तों वीडियो को शेयर और लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो नई इन्फो के साथ। ओके बाय बाय।